सभी दर्शकों ओम प्रणाम नमस्कार। मैं अभी सर्दी जुकाम नज़ला नाक से पानी बहना एक ही शब्द है, अलग अलग नाम है। ये रोग हम कैसे ठीक करें? जनरली मौसम चेंज होने से ठंड का कारण ये बीमारियां होती है। कैसे ठीक करें इसके बहुत अलग अलग मैं घरेलू नुस्खा बोलना चाहता हूँ। इनमें से आपके अगल बगल में जो चीज़ मिले उनको आप ले लीजिए, ईश्वर की कृपा से जरूर ठीक हो जाएंगे। परीक्षित प्रमाणिक नुस्खे में आपको बोलना चाहता हूं। परंतु सर्दी जुकाम नज़ला का समय में आप खट्टी मीठी नमकीन वाले आप ठंडी सामान तेले मसाले चीज़ें ज़्यादा ना खाएं। भूखा रहेंगे तो बहुत बढ़िया है, जितने कम खाएंगे वह भूख रहते हैं जो एक दो दिन बहुत बढ़िया है। तो पानी ज़्यादा पीजिए, जल ही जीवन है, नॉर्मल जल पीजिए, ठंड जल नहीं पिएंगे। सूर्य का किरण से भी गर्म करके पी सकते हैं, बाद ठंड गर्म पानी मिला के भी नॉर्मल करके पी सकते हैं। नाग में सरसों का तेल, अणु तेल व षडबिंदु तेल 4 बूंद डालेंगे एक नाग में, कुछ समय रुकेंगे, मुंह में अंदर जाएगा, फिर दूसरा नाग में डालेंगे, कुछ समय रुकेंगे। रात में सोते समय और सुबह खाली पेट डालेंगे। तेल भी ले सकते हैं 4-4 बूंद, रात में सोते समय 4 बूंद डालेंगे, कुछ समय रुक जाएंगे, फिर 4 बूंद डाल के जो रुक जाएंगे मुँह में चला जाएगा और फिर सुबह खाली पेट देंगे। सरसों का तेल लेंगे तो शुद्ध अच्छा घर का सरसों का तेल, नहीं तो पतंजलि का व अच्छा क्वालिटी का सरसों का तेल डालिए, और नहीं तो षडबिंदु तेल अणु तेल भी हम छोड़ सकते हैं और इससे ज़बरदस्त लाभ मिलता है। गले में थोड़ा सरसों का तेल भी लगा देंगे, ये सर्दी जुकाम के लिए बहुत बढ़िया है। और घरेलू उपचार में से किसी एक आइटम ले लीजिए, इससे आपका सर्दी जुकाम जल्दी और ठीक हो जाएगा। पहला दिन से 1-2 दिन में ठीक हो जाएगा। सर्दी जुकाम नज़ला नाक से पानी बहना और खांसी के लिए हम यदि अदरक का रस 1 चम्मच, शहद 1 चम्मच और मिला के यदि चाटते हैं, इससे ये बीमारियाँ ठीक हो जाती है। इसका असर सांस का रोग भी, सांस लेने में दिक्कत भी ठीक हो जाता है और रुचि रोग को भी दूर करता है। ये होता है अदरक, इसे इंग्लिश में जिंजर बोलते हैं और अलग अलग भाषा में अलग अलग शब्द बोला जाता है। शहद को इंग्लिश में हनी बोलते हैं और बहुत सारे लोकल भाषा में शब्द भी। सुहागा ताव में फुलाकर और चूर्ण कर ले, इसमें भर ले 1 ग्राम, अर्थात 1 चम्मच में 5 ग्राम पकड़ता है, इसमें 1 ग्राम लेंगे। शहद को मिलाकर से हम 3 बार चाटते हैं और शहद यदि नहीं है तो गर्म पानी में हमें डालकर भी हम पी सकते हैं। और इससे चमत्कारी और अद्भुत गुण होने का कारण खांसी पहले दिन में ही मिट जाती है और कुछ दिन सेवन करने से जुकाम भी मिट जाता है। इसे इंग्लिश में बोराक्स बोला जाता है। नहीं तो हम एलोवेरा लेंगे 1 अंगुली साइज का, इसको साइड से काट के यदि हम इसका गुदा और तुलसी पत्ते 4-5 लेते हैं, इससे भी सर्दी जुकाम ठीक हो जाता है। इसे इंग्लिश में इंडियन येलो और लोकल लैंग्वेज में अलग अलग नाम भी बोलते हैं। नहीं तो गाय के ताज़ा दही सुबह 100 ग्राम लेंगे और गुड़ पुराना 15 ग्राम, काली मिर्च 3 ग्राम आधा चम्मच, तीनों को मिलाकर सूर्योदय का पूर्व यदि 5 से दिन हम खिलाते हैं, इसे पुराने से पुराना जुकाम भी दूर हो जाता है। चमत्कारी योग है ये। काली मिर्च इंग्लिश में ब्लैक पेपर बोलते हैं और लोकल लैंग्वेज में मरीच, गोलमरीच इत्यादि बोलते हैं। गुड़ गन्ना शुगर केन से बनती है और गाय का ताज़ा दही ले लेंगे। प्रातः तुलसी के पत्ते को मसलकर यदि उनके रस को सूंघेंगे, उससे भी जुकाम दूर होता है। नहीं तो तुलसी के पत्ते 10, काली मिर्च 5, दोनों को मिलाकर पीस के गोली बना लें। सुबह यदि खाली पेट कुछ दिन तक पानी का साथ लेते हैं, इससे भी जुकाम नज़ला सर्दी ठीक हो जाता है। ये तुलसी इंग्लिश में होली बेसिल बोलते हैं। प्रतिदिन सुबह शौच जाने के पश्चात लेटरिन से आने के बाद हाथ मुंह धोएं, परंतु तौलिया से पूछे नहीं, स्वयं सूख जाने दीजिए। इससे जुकाम का चिन्ह भी नहीं रहेगा और कभी नहीं होगी। गर्म पानी में आधा नींबू का रस निचोड़ कर पिलाएं। ऐसा दिन में 3-4 रोज हम करते हैं
पुराना नज़ला जुकाम, प्रतिशयाय भी इनको बोलते हैं, ये नष्ट हो जाता है। ये नींबू, इसे कागजी नींबू भी बोलते हैं, अलग अलग नाम भी बोलते हैं। इसे शरबत करके जनरली सब लेते हैं। मलमल के एक साफ वस्त्र में पतला कपड़ा में यदि 1 ग्राम अजवाइन को रखकर पोटली बांध लेते हैं और हथेली पर रगड़कर बार बार सूंघते हैं, इससे भी जुकाम दूर हो जाता है। अत्यंत सस्ता और जादू की भांति काम करता है। अजवाइन को इंग्लिश में बिशप्स वीट और इसे ज्वाइन इत्यादि बहुत सारे नाम हैं। नहीं तो बतासे जो मस्जिद में पूजा में लगाते हैं, सफ़ेद वाला आता है, इनको लेंगे 11 पीस और काली मिर्च 11 पीस। इनको दोनों को यदि आधा गिलास पानी में गर्म करेंगे, जब आधा रह जाएगा तो उसको उतार के पीने का लायक होने पर जब हम पी जाते हैं, इससे भी जुकाम दूर हो जाता है। यदि 1 ग्राम हींग, 10 काली मिर्च चूर्ण और पीस लेंगे, 10 ग्राम गुड़ मिला के सुबह शाम गर्म पानी का साथ पीते हैं, इससे भी जुकाम ठीक हो जाता है। 1 चम्मच में लगभग 5 ग्राम होता है, इसी हिसाब से ले लें। हींग को इंग्लिश में एसाफोटिडा व हेंगू इत्यादि अलग अलग नाम भी बोलते हैं। काली मिर्च इंग्लिश में ब्लैक पेपर बोलते हैं, मरीच इत्यादि अलग अलग भाषा में बोलते हैं। पुदीना उबाल कर उसके भाप सूंघने से भी सर्दी जुकाम ठीक हो जाता है। यह पुदीना, इसे इंग्लिश में स्पीयरमिंट और पुदीना इत्यादि अलग भाषा में बोला जाता है। नहीं तो 4 पिपली पीसकर 1 कप पानी में यदि उबालते हैं और फिर 2 चम्मच शहद मिलाकर पी जाते हैं इस सुबह शाम, इससे भी जुकाम ठीक हो जाता है। यह होता है पिपली, इसे इंग्लिश में लॉन्ग पेपर, उर्दू में पीपल, अलग भाषा में अलग अलग शब्द बोला जाता है। पीपल के 4 कमल पत्ते मुंह में चबा चबा कर रस चूस लेते हैं और बाद में पत्ते को थूक देते हैं, बाहर फेंक देते हैं। 3-3 घंटे के अंतर में यदि करेंगे, चूसेंगे, इससे जुकाम ठीक हो जाती है और सिर दर्द भी ठीक हो जाता है। होता पीपल का पत्ते हैं, इसे इंग्लिश में सेक्रेड फिग ट्री भी बोलते हैं और स्वस्थ भी इसका नाम है। अलग अलग शब्द इसे बोलते हैं पीपल वृक्ष को। नहीं तो सर्दी जुकाम नज़ला होने पर यदि 1-2 दिन कुछ भी नहीं खाते हैं और जब भी प्यास लगे गर्म पानी सिर्फ पीते हैं और इससे ठीक हो जाता है। कब्ज दूर कर लें और इससे ठीक हो जाता है। यदि कुछ दवा लेना चाहते हैं तो संदा नमक 1/4 चम्मच, पिसी हुई सौंठ, अदरक का सूखा हुआ सौंठ का चूर्ण 1/4 चम्मच, काली मिर्च, मरीच ब्लैक पेपर से बोलते हैं 5 चूर्ण कर लेंगे, पीस लेंगे और तुलसी पत्ते 15 यदि 1 गिलास पानी में उबालेंगे और जब आधा रह जाएगा यदि रात में सोते समय पी लेते हैं और इसका बाद और कुछ भी ठंड पानी नहीं पिएंगे, इससे जुकाम ठीक हो जाता है। 1-2 दिन में करने से ठीक हो जाता है। मैं जो आपको घरेलू उपचार बोला, इनमें से आप किसी एक को लीजिए, इससे आप ठीक हो जाएंगे। जो आपको अवेलेबल है, बगल में मिलता है, और आपके सभी मित्रों को, ग्रुप को भेजें जिससे वो लोग भी लाभ ले सकते हैं। सभी को ओम प्रणाम, नमस्कार।